हेलो गाइस, हाय एवरीवन। आज आप लोग के लिए लेकर आए Redmi 9A का चार्जिंग जैक कैसे चेंज करते हैं और बेस्ट तरीका। अब आपको करना क्या है कि चार्जिंग बोर्ड में टेप को मार लेना, बिल्कुल मार रहे हैं इसलिए ताकि माइक पे हिट ना पड़े। और आपको करना क्या है कि चार्जिंग पॉइंट के जो छेदा है उसमें आपको पेस्ट को डाल लेना है। पेस्ट को डालने के बाद आपको ट्यूजर से आपको चार्जिंग जैक को उठा लेना। उठाने के बाद आपको क्या करना है, ब्लो मशीन हैंडल से आपको हिट मारना है। हिट उसी जगह मारना है जहाँ यहाँ चार्जिंग जैक है और अगल बगल में नहीं मारना है ताकि किसी तरह कोई प्रॉब्लम हो। और आपको ध्यान में रखना है कि चार्जिंग जैक को ओपन करना है, यानी कि ऊपर की ओर हल्का सा खींचना है ताकि चार्जिंग जैक फ्रेश निकले और ज़बरदस्ती नहीं निकालना ताकि न तो पॉइंट कवर जाता है ट्रैक। इसलिए ध्यान में रखना। जब आपको लग रहा है कि चार्जिंग जैक छोड़ दिया तो आपको हल्का सा पुश करना है। ये देख सकते हैं चार्जिंग जैक निकल चुका है। अब आपको हमको करना क्या है कि सोल्डिंग आयरन से साफ़ कर लेना। साफ़ करने का और तरीका, पेस्ट डाल के आप सोल्डिंग आयरन से साफ़ कीजिएगा इसको पूरा क्लीन, यानी कि साफ़, ताकि चार्जिंग जैक परफेक्ट बैठे। जो चार्जिंग जैक के जो 4 छेदे हैं उसको चार्जिंग जैक को परफेक्ट बैठाने के लिए आपको करना क्या है कि रिसोल्डर वायर से रांगा को निकाल लेना है चार्जिंग जैक के छेदे से। देख सकते हैं आप एक निकल चुका है और जो 5 पॉइंट है 5 पॉइंट को भी साफ़ कर लेना। देख सकते हैं आप 5 पॉइंट को मैं क्लीन कर लिया। अब आपको ये दोनों को निकाल लेना है चार्जिंग जैक के छेदे से रांगे को रिसोल्डर वायर के मदद से। ध्यान में रखना है कि आपको पेस्ट डाल के करना है ताकि रांगा जल्दी निकलता है। अब आपको करना है कि पेट्रोल या थिनर से क्लीन कर लेना है, ब्रश से, जो भी आपके पास है। अब आप हम लोग को करना क्या है कि साफ़ करने के बाद एक ट्रिक आपको बताएंगे जो और चार्जिंग जैक परफेक्ट बैठेगा। अब आपको लेना क्या है, फोम कटर या ब्लेड, जो भी आपके पास हो, जो हल्का धार हो। चार्जिंग जैक के जो 3 एंगल है, मतलब एंगल है वो तीनों कोना, वो उसको आपको हल्का सा रगड़ लेना है, स्क्रैच कर लेना है ताकि कोना परफेक्ट और बैठे, चार्जिंग पोर्ट में एकदम परफेक्ट जाके बैठेगा, तभी हमारा काम और परफेक्ट होगा। अब देख सकते हैं कि साफ़ हो गया। अब आपको करना क्या है कि चार्जिंग जैक का जो 5 पॉइंट होते हैं उस पर आपको पेस्ट डाल के पॉइंट को में रांगा चढ़ा लेना है, अप डाउन, यानी कि ऊपर नीचे की ओर से रांगे को चढ़ा लेना बिल्कुल अच्छे तरीक़ा से, ताकि चार्जिंग बोर्ड जो पॉइंट है उसमें तुरंत रांगा पकड़ लेने की बैठ जाए, किस तरह का कोई प्रॉब्लम ना हो। हमारा वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तब आपको वीडियो पूरा बिल्कुल समझ में आए कि हम कैसे किए हैं। अब आपको करना क्या है कि चार्जिंग जैक का जो 4 छेद है ना उसमें पेस्ट डाल के आपको चार्जिंग जैक को परफेक्ट बैठा देना जिधर चार्जिंग पॉइंट हो। देख सकते हैं आप चार्जिंग पॉइंट इधर है, देख सकते हैं कि चार्जिंग जैक परफेक्ट बैठ चुका है। हमको करना क्या है कि पतला सोल्डिंग आयरन से हमको रांगा को 2 छेदा में डाल देना ताकि पकड़ ले, ताकि हिल डोल ना करे, जिसमें हम अभी काम करेंगे। आपको करना क्या है कि सोल्डिंग आयरन से आपको रांगा भर देना है वो छेदा में, चारों छेदा में, ताकि मजबूती हो। और ध्यान में रखना है कि ज़्यादा रांगा भी नहीं देना है, ज़्यादा रांगा ना देने से ज़्यादा मजबूत नहीं हो जाएगा। ज़्यादा दीजिएगा तो जो फ्रेम में बैठेगा चार्जिंग बोर्ड वो ऊपर नीचे हो जाएगा। जब आप चार्जिंग लगाएंगे तो होगा क्या, परेशानी, दिक्कत, ऊपर नीचे हो जाएगा। इसलिए ध्यान में रखना है। अगर आपसे हो भी गया तो आपको मोटा आयरन से निकाल लेना है, टेंशन लेने की बात नहीं है किसी तरह का। और क्लीन, यानी कि साफ़ कर रखना है। मैं शुरू से ही बोल रहा हूँ, पूरा क्लीन करना है। आपको लगता है कि परफेक्ट, यानी कि सोल्डिंग आयरन नहीं पकड़ा, तो आपको मोटा आयरन से भी आपको एक बार चला लेना है। अब करना क्या है कि हमको आपको पेस्ट देके 5 पॉइंट में
रांगा को सटा लेना है, यानी कि चार्जिंग बोर्ड का जो 5 पॉइंट है और चार्जिंग जैक का जो 5 पॉइंट है उसको दोनों को कनेक्ट कर देना, यानी कि मिला देना, यानी कि बैठा के सोल्डिंग आयरन लगा देना है। करने के बाद आपको ध्यान में रखना है कि चार्जिंग जो बोर्ड है उसको ब्रश से, यानी कि उसको सही तरीक़ा से साफ़ कर लेना। ध्यान में रखना कि पेट्रोल या जो भी थिनर हो वो माइक की तरफ नहीं जाए, ऐसे तो आप लोग टेप मार लीजिएगा, जाने की तो कोई संभावना है नहीं। पूरा क्लीन कर लेना है इसी तरह जैसे मैं कर रहा हूँ, उसको रख के आपको ब्रश से साफ़ कर लेना। करने के बाद आपको चलिए हम दिखाते हैं फ्रेम में बैठा के कि फ्रेम में चार्जिंग लेता है कि नहीं रेडमी 9A का सेट। चलिए आपको डिस्प्ले पत्ता को और नेटवर्क वायर को लगा लेना है बिल्कुल अच्छे तरीक़ा से। अब चलिए हम लोग बढ़ते हैं, इसको चार्जिंग ले रहा है कि नहीं। हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा दोगे। आप देख सकते हैं कि चार्जिंग जैक मैं लगाने जा रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि चार्जिंग जैक पूरा प्रॉपरली लेने लगा। हमारा काम सक्सेसफुल। जय हिंद, जय भारत।